नमस्कार, मैं वैशाली। आज मैं बना रही हूँ सर्दी खांसी जुकाम को दूर करने के लिए जिंजर लेमन हनी टी। ये टी पीने में बहुत ही टेस्टी लगती, साथ ही ये बहुत लाभदायक भी है। आजकल जैसे सर्दी का मौसम है, तो अगर आप इस टी को बना के पियोगे, तो अगर आपका गला जाम है, आपको काफ़ी सर्दी जुकाम हो रहा है, बलगम निकल रहा है, तो ये बहुत ही बढ़िया टी है। तो चाय बनाने के लिए यहाँ पर मैंने शहद, अदरक और नींबू लिया हुआ है। और यहाँ पर मैंने 1 इंच का टुकड़ा अदरक का लिया है, इसको मैंने धो करके छील लिया है। एक बड़ा चम्मच मैंने शहद लिया हुआ है और आधा नींबू लिया हुआ है। अगर आपके पास बड़ा नींबू है तो आप आधा लीजिए, छोटा है तो आप फुल 1 नींबू ले सकते हो। इतनी ही चीज़ें चाहिए हमें चाय बनाने के लिए। तो सबसे पहले चाय बनाने के लिए अदरक को अच्छी तरह से हमें कूट लेना है। ये देखिए इस तरह से। तो ये देखिए चाय बनाने के लिए मैंने बर्तन रख दिया गैस पे। तो अब मैं इसमें 1.5 कप पानी डाल रही हूँ। तो ये देखिए पानी में उबाल आ चुका है और अब मैं इसमें कुटा हुआ अदरक डाल दूंगी। ये देखिए, तो ये देखिए कुटा हुआ अदरक मैंने डाल दिया है और अब गैस की आंच में धीमी कर दूंगी। और इस पानी को हमें इतना उबालना है जैसे कि मैंने 1.5 कप पानी डाला था, तो ये उबल कर लगभग 1 कप रह जाए। तो ये देखिए अदरक को मैंने लगभग 4 से 5 मिनट बिल्कुल धीमी आंच पे उबाल लिया और आप कलर देख सकते हो, कलर चेंज हो चुका है। अदरक के पूरे गुण इस पानी में आ चुके हैं। तो अब मैं इसे कप में छानूंगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर कप और ये छन्नी ले ली है। तो अब मैं ये अदरक का पानी इसमें ये छान लूँगी। ये देखिए बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। और अब मैं इसमें आधा नींबू निचोड़ूंगी। ये देखिए, और अब मैं इसमें शहद डालूंगी। ये देखिए, और एक बार आप पीने के बाद अपने हिसाब से भी थोड़ा सा स्वाद को एडजस्ट कर सकते हो कि आपको थोड़ा सा हनी और डालना है तो आप डाल सकते हो। ये देखिए, जैसे आप बच्चों के लिए बना रहे हो तो शायद थोड़ा सा ज़्यादा डाल सकते हो। तो अब मैं इसे चम्मच से अच्छी तरह से मिक्स कर दूंगी। ये देखिए, शहद को अच्छी तरह से घोल देंगे। ये देखिए हमारी तैयार हो गई है जिंजर लेमन हनी टी। कितनी जल्दी से बन जाती है और ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। अगर आपका गला काफ़ी जाम हो रहा है, काफ़ी कफ हो रहा है, तो आप इस चाय को पीजिए। बहुत ही फ़ायदेमंद है, आपको 5 मिनट में राहत मिलेगी। तो ये देखिए जिंजर लेमन हनी टी बनके तैयार है पीने के लिए। तो आप इसे गर्मा गर्म पीजिए और एक एक सिप करके पीजिए। तो आप देखोगे आपका अगर गला जाम है तो थोड़ी देर में ही आपको राहत मिलेगी। तो आप इसे ज़रूर बनाइए और जब भी बनाएंगे तो बताना ना भूलें कि आपको इस चाय ने कितना फ़ायदा पहुंचाया।